जिस पर चढ़कर, जिसका आश्रय लेकर मनुष्य संसार रूपी समुद्र से पार हो जाते हैं। यह लघु जलधि तरते कति बारा, अस सुन पुनः कहे पवन कुमारा। प्रभु प्रतापो बड़ वानल भारी, सो शिव प्रथम पयो निधिवारी। सो शिव प्रथम पयो निधिवारी। तवर पुनारे रुदन जलधारा, भरे बहोरी भयउ तेहि खारा। सुनि अति उकते पवन सुत केरी, हर से कपि रघुपत तन हेरी। सुनि अति उकोति पवन सुत केरी, हर से कपि रघुपति तन हेरी। फिर यह छोटा सा समुद्र पार करने में कितनी देर लगेगी? आपके नाम से, आपके नाम का आश्रय लेकर मनुष्य इस संसार रूपी समुद्र से पार हो जाते हैं। फिर यह छोटा सा समुद्र पार करने में कितनी देरी लगेगी भला? ऐसा सुनकर फिर पवन कुमार श्री हनुमान जी ने कहा, प्रभु का प्रताप भारी बड़वा न रहता समुद्र की आग के समान है। इसने पहले समुद्र के जल को सोख लिया था, परंतु आपके शत्रुओं तब रिपुनारि रुदन जलधारा, परंतु आपके शत्रुओं की स्त्रियों के आंसुओं की धारा से फिर भर गया और उसी से खारा भी हो गया। हनुमान जी की है अत्युक्ति अलंकारपूर्ण युक्ति सुनकर वानर श्री रघुनाथ जी की ओर देखकर हर्षित हो गए। जामवंते बोले दो भाई, नल नील है सबो कथा सुनाई। राम प्रताप सुमिर मनो माही, करहु सेतु प्रयास कछु नाही। राम प्रताप सुमिर मनो माही, करहु सेतु प्रयास कछु नाही। जामवान ने नल नील दोनों भाइयों को बुलाकर उन्हें सारी कथा कह सुनाई और कहा, मन में श्री राम जी के प्रताप को स्मरण करके सेतु तैयार करो। राम प्रताप से कुछ भी परिश्रम नहीं होगा। बोली लिए कपि निकरे बहोरी, सकल सुनो बिनती कछु मोरी। राम चरणों पंकज उर धरहु, कौतुक एक भालु कपु करहु। राम चरणों पंकज उर धरहु, कौतुक एक भालु कपि करहु। धावहु मरकट बिकट बरूथा, आनहु बिटपुगे ऋण के जूथा। सुन कपि भालु चले करहुआ, जय रघुवीर प्रताप समूहा। सुन कपि भालु चले करहुआ, जय रघुवीर प्रताप समूहा। फिर वानरों के समूह को बुला लिया और कहा, आप सब लोग मेरी कुछ विनती सुनिए। अपने हृदय में श्री राम जी के चरण कमलों को धारण कर लीजिए और सब भालू और वानर एक खेल कीजिए। विकट वानरों के समूह अर्थात आप दौड़ जाइए और वृक्षों तथा पर्वतों के समूह को उखाड़ लाइए। यह सुनकर वानर और भालू हु हु अर्थात हुंकार करके और श्री रघुनाथ जी के प्रताप समूह की अथवा प्रताप के पुंज श्री राम जी की जय पुकारते हुए चले। अति उतंगी गिरिपादपो,
अति उतंगी गिरिपादपो लीलहि लेहि उठाई आन देहि नल नीलहि रचहित सेतु बनाई रचहित सेतु बनाई। बहुत ऊंचे ऊंचे पर्वतों और वृक्षों को खेल की तरह ही उखाड़ कर उठा लाते हैं और ला लाकर नल नील को देते हैं। वे अच्छी तरह गढ़कर अर्थात सुंदर सेतु बनाते हैं। शैल विशाल आन कप देहि कंदुक इवनल नीले तेलेहि कंदुक इवनल नीले तेलेहि देखे से तु अति सुंदर रचना ब्यसी कृपा निधि बोले बचना ब्यसी कृपा निधि बोले बचना परम रम्य उत्तम यह धरणी परम रम्य उत्तम यह धरणी महिमा अमित जाई नहीं बरनी करे हूँ यहाँ शंभु थापुना मोरे हृदय परमो कल्पना करे हूँ यहाँ शंभु थापुना मोरे हृदय परमो कल्पना मोरे हृदय परमो कल्पना। वानर बड़े बड़े पहाड़ ला लाकर देते हैं और नलनील उन्हें गेंद की तरह ले लेते हैं। सेतु की अत्यंत सुंदर रचना देखकर कृपा सिंधु श्री राम जी हंसकर वचन बोले परम रम्य उत्तम यह धरणी यह अर्थात यह भूमि परम रमणीय और उत्तम है। इसकी असीम महिमा महिमा अमित जाई नहीं बरनी इसकी असीम महिमा वर्णन नहीं की जा सकती अर्थात असीम महिमा के वर्णन नहीं किया जा सकता। मैं शिव जी की स्थापना करूंगा मेरे हृदय में महान संकल्प है। सुनी कपीस बहु दूतु पठाए मुनिबर शकले बोली ले आए मुनिबर शकले बोली ले आए लिंग थाप विध वति करे पूजा शिव समान प्रिय मोहि न दूजा शिव समान प्रिय मोहि न दूजा शिव द्रोही ममता शिव द्रोही मम भगत कहावा सोनर सपने मोहि न पावा शंकर विमुख भगत चहे मोरी सोनार की मूढ़मति थोरी सोनार की मूढ़मति थोरी। श्री राम जी के वचन सुनकर वानरराज सुग्रीव ने बहुत से दूत भेजे जो सब श्रेष्ठ मुनियों को बुलाकर ले आए। शिवलिंग की स्थापना करके विधि पूर्वक उसका पूजन किया। फिर भगवान बोले शिव जी के समान मुझको कोई दूसरा प्रिय नहीं है। जो शिव से द्रोह रखता है और मेरा भक्त कहलाता है वह मनुष्य स्वप्न में भी मुझे नहीं पाता। शंकर जी से विमुख होकर विरोध करके जो मेरी भक्ति चाहता है वह नरकगामी मूर्ख और अल्पबुद्धि है। शंकर प्रिय मम द्रोहि शिव शंकर प्रिय मम द्रोहि शिव द्रोही मम दास शंकर प्रिय मम द्रोही शिव द्रोही मम दास ते नर करहि कलप भरि घोर नरक महुवासु ते नर करहि कलप भरि घोर नरक महुवास। जिनको शंकर जी प्रिय हैं परंतु जो मेरे द्रोही हैं एवं जो शिव जी के द्रोही हैं और मेरे दास अर्थात बनना चाहते हैं वे मनुष्य कल्प भर घोर नरक में निवास करते हैं। जे रामेश्वर दर्शन करहे ते तनु तज मम लोकोश धरहे जे रामेश्वर दर्शन करहे
ते तनु तज मम लोकुशिधर हैं। जो गंगा जल आन चढ़ाई है, सो साजुज्य मुक्ति न रो पाई है, सो साजुज्य मुक्ति न रो पाई है।